क्या आपका बच्चा भी मुंह खुला करके सांस लेता है? क्या आपका बच्चा रात को सोते हुए खर्राटे लेता है? क्या उसे बार बार जुकाम होती है या फिर खांसी रहती है? और जुकाम होती है तो लंबे टाइम चलती है। जी हाँ दोस्तों, ये नॉर्मल सिम्टम नहीं बल्कि एडिनोइड, जो कि एक तरह के चमड़ी का टुकड़ा या मांस कहते हैं, जो नाक के पिछले हिस्से में होता है, वो हो सकता है। अक्सर एडिनोइड बच्चों में ही होते हैं, जो 3 साल या 2 साल के बच्चों से लेकर 16-17 साल तक के बच्चों में होते हैं। और ये नाक के पिछले हिस्से को, सांस के रास्ते को बंद करके हमें बार बार जुकाम की ओर अग्रसित करते हैं। साथ में ऐसे बच्चे अक्सर मुंह खोल के सांस लेते हैं या फिर रात को खर्राटे लेते हैं। इन बच्चों में अक्सर देखा गया कि हाइट बढ़ना, प्रॉपर ग्रोथ या शरीर का बनना, यह भी कमजोरी रह जाती है। और साथ में ऐसे बच्चे कहीं ना कहीं फोकस नहीं रह पाते, मतलब इनका ध्यान बार बार हर 5-10 मिनट में भटकता रहता है। दे नीड टू डू सर्टेन डिफरेंट एक्टिविटी एवरी 5 to 10 मिनट्स। तो अगर आपके बच्चों में या आपके आसपास में किसी को ऐसी प्रॉब्लम है तो आइए गर्ग हॉस्पिटल, जहां पे डॉक्टर प्रतीक गर्ग मेरे और मेरी टीम द्वारा आपका दूरबीन से प्रॉपर जांच की जाएगी, प्रॉपर एडिनोइड को देखा जाएगा और उसका सही इलाज आपको बताया जाएगा। थैंक यू।